खूबियों से लैस महामना एक्सप्रेस। ट्रेन में लग्जरी सुविधाएं केवल एसी कोच में ही मिलती हैं। अगर आप भी ऐसा सोचते हैं तो एक बार महामना एक्सप्रेस में जरूर सफर करें, क्योंकि महामना एक्सप्रेस का हर कोच है अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस। ट्रेन के कोच को खास मॉड्यूलर पैनल से बनाया गया है। इसकी बनावट इस तरह है कि कोई नट बोल्ट सामने नहीं दिखते, जो कोच को सुंदर बनाने के साथ साथ यात्रियों के लिए सुरक्षित भी होते हैं। इसके अलावा दरवाजे और ट्रेन में आधुनिक एलईडी लाइट, डस्टबिन, वॉश बेसिन, टॉयलेट्स, बड़ा शीशा, पहले से ज्यादा लैपटॉप और मोबाइल चार्जिंग पॉइंट्स, फायर सेफ्टी सिस्टम, पहले से बेहतर ऊपर की बर्थ पर चढ़ने के लिए सीढ़ियां समेत इस ट्रेन में अनगिनत ऐसी खूबियां दी गई हैं जो आपको मोहित कर देंगी। ट्रेन की सीट्स को खास फैब्रिक से बनाया गया है, जो फायर प्रूफ भी है और कंफर्टेबल भी। पेंट्री कार में इलेक्ट्रॉनिक चिमनी और ट्रेन में पानी के लिए आरओ लगाया गया है। सबका साथ सबका विकास, इस मंत्र पर चलने वाली मोदी सरकार के रेल में यात्रा करने वाले हर यात्री को बेहतर सुविधाएं देने के लिए प्रतिबद्ध है।